तो भाई लोग, आप थंबनेल देखकर तो समझ गए होंगे कि आज मैं किस टॉपिक पर वीडियो बना रहा हूँ। आज मैं मैं अपने DJI Osmo Action 4 एडवेंचर पैक पर मैं आज वीडियो बना रहा हूँ। छोटा मैंने ये कैमरा मंगवाया तो आपके सामने इसको ओपन करूँ कि इसमें क्या क्या एक चीज़ लिखती है, और फिर इसके अपन थोड़ा क्या आपने हेलमेट में सेट करके ही बताऊँगा कि किस तरह से ये शेड वगैरह होता है, किस तरह के से सर्विस वगैरह देता है, सारा कुछ मैं आपको बताऊंगा। बस आप वीडियो बना रहिए और देखते रहिए इसमें क्या क्या निकलता है। फिर अपन चलते हैं एक छोटी सी राइड पर, ठीक है। तो अपन करने वाले इसको ओपन। तो देखिए फ्रेंड, सबसे पहले ये इसमें दो बॉक्स निकलेंगे, ठीक है। दो बॉक्स निकलेंगे। तो सबसे पहले ये दो बॉक्स निकले हैं और इसमें निकली हैं शायद ये सेल्फी स्टिक है। इसको अपन देखते हैं, काफ़ी भारी है और देखते हैं यार, ये तो पता है बहुत लंबी है यार। चलो ठीक है, इसको अपन ने देख लिया भाई, एक सेल्फी स्टिक निकली है, ठीक है। और अपन देखते हैं इसमें क्या क्या निकलने वाला है। भाई ये सेल्फी स्टिक मैंने ये रख दी। तो सबसे पहले अपन इसको ओपन करते हैं, ठीक है। इसको ओपन करते हैं, इसमें छोटे बैग में क्या है देखते हैं भाई। ओ भाई, ये कैमरा रहा DJI Action 4, ठीक है, जिससे अपन मोटो ब्लॉगिंग करेंगे। और जिसका हर मोटो ब्लॉग, छोटे यूट्यूबर के लिए, बड़े यूट्यूबर के लिए, सबका एक ड्रीम होता है कि आज मैं मोटो ब्लॉगिंग कर रहा हूँ तो मैं भी शायद गोप्रो लूँ, क्योंकि मेरा भी ड्रीम था, जो काफ़ी टाइम बाद पूरा हुआ है। जो आपकी सपोर्ट से पूरा हुआ है भाई। आपने मेरे को सपोर्ट करा, इतना सारा प्यार दिया भाई कि और भी ज़्यादा सपोर्ट करे। अब तो आपके भाई ने गोप्रो ले लिया, सारी वीडियो गोप्रो से आएगी। तो मैं सबसे पहले इसको ओपन करके दिखाता हूँ, ठीक है। ये देखिए साहब, इसको पन्नी को एक साइड कर दे। देखिए कितना प्यारा शेड है, देखिए यार कितना प्यारा शेड है भाई, कितना छोटा है। ये लगेगा तो कितना प्यारा लगेगा। तो इसको अपन अभी इस पे रख देते हैं, सब सारी चीज़ फिर फुल सेटअप करेंगे अपन के क्या चीज़ है अपन देखते जाते हैं। हाँ, अभी क्या इसका नंबर था। तो भाई इसमें देखते हैं, ये डब्बा खाली हो गया, इसको अपन एक साइड रख देते हैं, ठीक है। अनबॉक्सिंग कर रहे हैं ना, तो इसमें देखते हैं अपन क्या निकलने वाला है भाई। और मेरे को लगता है भाई ये भी अपन इसको एक साइड कर देते हैं गाइस, है ना। तो जैसा कि आप देख रहे हो, इसमें दो स्क्रू ड्राइवर हैं। मैं आपको बताता हूँ, ओपन करता हूँ, सारा कुछ ओपन रहेगा। ये दो स्क्रू ड्राइवर हैं, ये किस काम में आएंगे वो मैं आपको आगे बताऊंगा, ठीक है। और आप भी जानते होंगे, ठीक है। इनको अपन एक साइड रखते हैं, ठीक है। अब इसमें क्या है, इसमें देखिए गाइस, इसमें भी यार ये मैग्नेट है, कैमरे में पुश होगी है। ये किस तरह से होती है वो भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। इसको भी अपन एक साइड अभी यहीं पे रख देते हैं, गोप्रो के बाजू। हम अनबॉक्सिंग करते हैं गाइस। ये गाइस माउंट चिन, जिसमें अपना कैमरा माउंट वगैरह होगा। ये हेलमेट में यहाँ पे लगता है, यहाँ पर लगता है। मेरा ऑलरेडी लगा हुआ है, मेरे को ज़रूरत नहीं है। ये बहुत तो करना पड़ेगा। तो ये रखा है टिल्ट माउंट, ठीक है। एक ये हो गया। और ये है गोप्रो की बॉडी, इसमें गोप्रो की बॉडी में फिट हो जाएगा। और अपन अब इसमें इस बॉक्स में और देख लेते हैं गाइस, इस बॉक्स में क्या आ रहा है। तो सबसे पहले अपन इस बॉक्स को भी ओपन करते हैं, फिर अपन फिटिंग करके सारी एक्सेसरीज लगा के और फिर चलते हैं अपन राइड पे, ठीक है। तो गाइस देखिए, इसमें दो चेन माउंट आए हैं, ये वाले देखिए। मैं आपको एक और ओपन करता हूँ यार। बहुत बहुत हाई पैकिंग वगैरह, हाई पैकिंग में देते हैं। देखिए ये ये हो गए, ये देखिए आप, एक ये दो हो गए, ठीक है। तो अब देखते हैं भाई इन दोनों का क्या काम होता है। सबसे पहले पूरा अनबॉक्सिंग देखिए भाई। ये चार्जिंग केबल है, जिससे अपन अपना कैमरे वगैरह की बैटरी वगैरह वो चार्ज करेंगे, है ना। तो इसको भी मैं यहीं पे रख देता हूँ। और इसके कुछ ये देखिए आप, इसमें क्या है ये देखिए भाई। इसमें ये बैटरी बॉक्स है, मैंने देखा है। देखिए इसमें सारी बैटरी वगैरह है, इसमें सारी बैटरी वगैरह हैं। ये देखिए आप, मैं खोल के बताता हूँ। ये तीनों बैटरी लगी हुई हैं, तीन बैटरी है। ये क्या है, जो DJI का एक्शन और कॉम्बो पैक है। कॉम्बो पैक में 3 बैटरी एक्स्ट्रा आती है, ये फ़ायदा है सबसे ज़्यादा, ठीक है। तो बाकी सब ओपन हो गया। और इसके कुछ मेन्यू वगैरह, कार्ड वगैरह दिए हैं, जिनके बारे में मैं आपको बाद में समझाऊंगा। फिलहाल में अपन इनको सेटअप बना लेते हैं, क्योंकि अपन जल्दी राइड पे भी निकलना है ना। तो इनको मैं सब रख देता हूँ। और हाँ, एक आया है अपना मेमोरी कार्ड, जो अपन मोटो ब्लॉगिंग करेंगे ना। ये सैमसंग का मेमोरी कार्ड है। कितने GB है भाई, 164 GB मेमोरी कार्ड है ये। इसमें कार्ड में ऐड होगा, फिर ये भी मैं करके बताऊँगा। और ये क्या है गाइस, ये इसके आगे लेंस वगैरह लगेगा, ये वो चीज़ है, ठीक है। अपन इसको यहीं रख देते हैं। अब सबसे पहले करते हैं अपन कैमरा चालू, ठीक है। तो कैमरा चालू करने के लिए गाइस सबसे पहले अपन को कहाँ जाना पड़ेगा,
तो सबसे पहले गाइस यहाँ से ये बटन दिया है, इसको मतलब इसको पुश करके ऊपर दबाना है, ठीक है। ये बैटरी बॉक्स ओपन हो गया, ठीक है। तो इसके बाद अपन इसमें से एक बैटरी निकालेंगे। ये देखिए बैटरी निकालने का भी मस्त फैसिलिटी दी है, देखिए ये निकल गई बैटरी, बड़े सिंपल तरीके से बैटरी निकल गई, ठीक है। तो इसको अपन ने इसमें क्या है इस तरीके से इसमें ऐड कर देंगे, ठीक है। इस पे अपन इस तरीके से ऐड कर देंगे, ठीक है। अब वो डलेगा अपना मेमोरी कार्ड। जो मेमोरी कार्ड है ये कितने 164 GB ना, 164 GB मेमोरी कार्ड डालेंगे अपन। तो गाइस इसके मेमोरी कार्ड डालने ये देखिए आप यहाँ पर मतलब स्पेस है, ये देखिए आप, मैं डालकर बता रहा हूँ। देखिए ये मैंने हल्के से पुश करना, ये मतलब हो गया, ठीक है। अब अपन इसको करते हैं क्लिप ना। अब सबसे पहले अपन इसको इसकी बॉडी में फिट करते हैं, ठीक है। ये इस तरीके से लगेगा, ये देखिए इस तरीके से बड़ी अच्छे तरीके से फिट होगा। ये देखिए आप कितना शानदार लुक आया है। तो अपन इसको यहाँ से चालू करते हैं, ठीक। ये पावर बटन है, ये देखिए आप, ये जरा में मतलब एक इशारे में जरा सा हल्का सा दबाव चालू हो जाता है। देखिए ये चालू हो गया। अभी आपको दिखाया नहीं इसका, मैं ये लेंस का गिलास हटा देता हूँ। देखिए कितना प्यारा लग रहा है ना। अभी इसको ऑफ करते हैं, ठीक है। ये अपन ने ऑफ कर दिया, ठीक है। ये डाटा केबल है इसकी चार्ज करने वाली। आप चाहो तो कैमरे में यहाँ से इसके साथ एक सॉकेट दिया है, इसमें जाके डायरेक्ट आप चार्ज कर सकते हो। और इसके बाद आप ये इसकी जो पावर बैंक है, इसमें जो बैटरी का बॉक्स है, ये देखिए इसमें जाके चार्ज कर सकते हो कहीं से भी, जहाँ से आपको फैसिलिटी लगे, यहाँ पे जहाँ से आपको अच्छा लगे, ठीक है। अब आती है अपन हेलमेट में फिट करने वाली बात। तो गाइस जैसा कि आप देख रहे हो, ये मैंने कल ही फिट करा है, मतलब ये बहुत तरीके से फिट करा है मैंने। इसके पास टेपिंग वगैरह लगा दी थी, ये देखिए मतलब टेपिंग इसमें जो मैंने लिक्विड डाला था ना, तो कहीं मतलब अपने हेलमेट पे ज़्यादा ना फैल जाए, इसलिए ये मैंने लगाया था, टेप लगाया था। जो टेप होता है लाइट का, वो टेप लगाया था मैंने, ठीक है। तो आप वीडियो को पूरा देखिए एंड तक। अपन इससे ब्लॉगिंग करने भी चल रहा है, बस अब थोड़ी देर बाद हेलमेट फिट करते हैं। गाइस पता है ये देखिए, ये आप देखिए थोड़ा सा टेप और बचा है साइड का, बस अब ये देखिए मतलब इसका अपन सबसे ज़्यादा वीडियो क्वालिटी देखना, सबसे अच्छी वीडियो क्वालिटी क्या देता है भाई। पहले मैं क्या एंड्रॉइड मोबाइल से मोटो ब्लॉगिंग करता था, तो मास्क के आगे का रिकॉर्ड करते थे। बहुत से लोग कमेंट करते थे कि भाई कुछ मतलब ऐसा दिखाओ कौन सी बाइक चला रहा, बाइक ही नहीं दिखती थी। अब देखिए ये हेलमेट है, ठीक है ना। अब मैं हेलमेट में एक्शन प्रो का गैजेट है ये, ठीक है। इसको मैं किस तरह से फिटिंग करते हैं ये भी देख लीजिए आप। ये देखिए आप, ये पुश करा, ये फिट होगा। अब ये कहीं भी नहीं जाएगा, ठीक है ना। अब इसमें कैमरा कैसे लगाएंगे तो मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले देखते हैं अपन इसके। अब इसमें एक बहुत शानदार सिस्टम दिया है गाइस, मतलब ये मैग्नेट है, मतलब इतनी टाइट मैग्नेट दी है DJI वालों ने। मतलब इसको बस ऐसे प्लग करना है, ये सेट होगा बिल्कुल, मतलब अब ये कहीं नहीं जाएगा। अब अपन इसको करने वाले हैं इसमें फिट, देखते हैं कैसा क्या लुक आता है ना। ये अपन ने इसमें क्या भी नए है ना, तो स्क्रू वगैरह थोड़े टाइट है। तो ये देखिए कुछ इस तरह से आपको लुक देखने को मिलेगा हेलमेट का। तो इसको थोड़ा क्या अपन को ऊंचा करना पड़ेगा, थोड़ा हल्का सा करना पड़ेगा, क्योंकि अपन बाइक वगैरह चलाते हैं तो अपना जो हेलमेट होता है तो अपन उसका मतलब उस टाइम पे इसको रोटेट यूँ करते हैं, यूँ, तो सामने का रिकॉर्ड होता है। इसमें अपन करने वाले डिजिटेक के वायरलेस माइक यूज मोटो ब्लॉगिंग में। देखते हैं कैसा क्या साउंड आता है, ठीक है। जिसका मतलब जो आपको डिस्प्ले पे दिख रहा होंगे, मैं उनका मॉडल वगैरह भी दे देता हूँ। माइलो का माइक मंगाया है और इसके साथ एक कनेक्टर भी आया है। ये देखिए ये एडाप्टर आया है, ये इससे मतलब ये लगेगा, ये वाली पेन मतलब टाइप सी कैमरे में अटैच हो जाएगी। और ये मतलब माइनो का माइक है। अब देखते हैं इनका साउंड वगैरह कैसा आता है। मैं दोनों का साउंड सुनाऊंगा गाइस आपको, मैं डिजिटेक का भी साउंड सुनाऊंगा और माइनो की भी आवाज सुनाऊंगा। किसकी बेस्ट आती है गाइस आप कमेंट में बताना और मैं भी बताऊंगा, ठीक है। तो अपन चलते हैं अब अपनी एक छोटी सी राइड पर। थोड़े से स्टार्ट है अपन, तो थोड़े से स्टार्ट करा। वो छठी कैमरा है यार, आईफोन। अरे आईफोन का लग रहा है, आईफोन नहीं लग रहा इसके आगे। बिल्कुल कितने का दिया था वो तो 30,000 रुपए का। कितने का 30,000 ठीक उसका नहीं आता 10 और आएगा आता है ना, क्वालिटी नहीं आएगी। हाँ तो आपका चैनल राइडर अनुसार गाड़ी गाड़ी दो यार भाई यार है? अरे
पेमेंट तो आए भैया छोटी से मिलियन में जा रहा है देखो पैसे। अभी तो यही कमाई से मैंने गोबर और मोबाइल लिया 75,000 रुपए। आईडी तो बताओ तुम्हारी पे। देखो तुम कहता है क्या आईफोन लग रही है आज आईफोन लग रही है इसके यहाँ पे। अब तो शाम का देख के आऊँ कैसा है। एम्बुलेंस भी मंगवा ली है मैंने, माइक वगैरह सब आ रहा है। फिर करेंगे बोलो निकालो तुम्हारी कल तक कल तक निकाल लो मेरे भाई। मोबाइल से लिया क्या कैमरा मंगवा ली मैंने, ऑर्डर कर दिया था 250 रुपए का। इससे अच्छी क्वालिटी सबसे मतलब लो क्वालिटी बता रहा हूँ मैं आपको, हर से 1800 जाओगे आप। जो तो अपन 5 तक ले लेंगे वो बात। हाँ सर हेलमेट अच्छा होना चाहिए और ये साइड में ये अरे यहाँ तक तुम पहुंचो तो पहले कैमरा तो ग्रो तो करो। अरे बस हेलमेट नहीं है और कैमरा नहीं है मेरे पास। बाइक कहाँ है, बाइक कौन सी? बाइक पैशन करो। हाँ कोई दिक्कत नहीं, लोग स्प्लेंडर से स्प्लेंडर से कर रहा है। वो न्यू मॉडल की बड़ी बात। हाँ वो तो क्या मैं वीडियो नहीं बना पाता नहीं अभी तक। कहाँ रहते हो? जहाँ इधर ही मल्टी। अच्छा कौन सी सोराई वाली है ये वाली? जय सोराई वाला। अच्छा अच्छा बेटा मैंने चैनल में इंसान पैसा आ गए। हाँ कितने बयान लगते चैनल पे? मुझे अब गौतम भैया जानकारी बता दो पूरी। नहीं है वो तो मैं इतना ही नहीं जनाऊंगा। तो भाई अपन निकल चुके हैं ब्लॉगिंग के लिए और अपना छोटा सा ब्लॉग रहेगा आज से। बड़ा ब्लॉग नहीं बना रहा क्योंकि आज ओनली टेस्टिंग है, अपनी टेस्टिंग के रियलिटी ब्लॉग बनेगा भाई। ये देखिए आप। ओ भाई कुछ भी नहीं सुनते यार। अभी तो ब्लॉगिंग करना है विदाउट माइक, ठीक है भाई जब ब्लॉग अब पकाते हैं भाई। थोड़ा बहुत 2-3 मिनट का ब्लॉग बनाऊंगा यार, ज्यादा नहीं बना रहा देखना। भाई क्या बात है, क्या मस्त लेके चला आ रही है। ओए, भाई यहाँ तक का ब्लॉग रहेगा भाई। यहाँ पे बंदे देखते हैं क्वालिटी क्या आती है क्या नहीं आती। आप देखो कि कितना शानदार ब्रिज वगैरह बना हुआ है। ओहो मजा आ रहा है भाई क्वालिटी में। भाई मैं यही रोक लेता हूँ भाई जैसा कि मैंने वीडियो में मतलब अनबॉक्सिंग किया था और मैंने कहा था अपन छोटा सा राइड लेकर आते हैं। तो ये मैं हूँ और ये मेरी बाइक है जिससे मैंने राइड वगैरह दिखाई है आपको। अभी मतलब माइक नहीं है ना, विदाउट माइक डिजिटेक के अपन वायरलेस माइक के यूज किए, लेकिन मतलब नॉइस आ रही है उनमें। वो शायद DJI में सपोर्ट नहीं कर रहा है, DJI में ओनली शायद DJI का माइक सपोर्ट करता है। तो मैं आज ही मतलब एक मेरे भाई हैं प्रेम भाई जो दिल्ली से है, मैं उनसे मतलब बात करता हूँ कि अपन का क्या, क्योंकि वो भी मोटो ब्लॉगिंग करते हैं। तो मैं उनसे बात करता हूँ कि भाई आप कौन सा माइक यूज करते हो। तो मैं उनसे क्या है उनसे सलाह लेके माइक परचेज करूंगा। और एक मेरे भाई हैं यूपी से, नाम उनका भूल रहा हूँ, उनका भी चैनल है, उनसे भी मैं क्या क्या करूंगा, वही मोटो ब्लॉगिंग करते हैं कि भाई अपन कौन सा माइक लें। तो फ्रेंड मैं आपको नेक्स्ट ब्लॉग में माइक की अनबॉक्सिंग का वीडियो बनाऊंगा और फुल रिव्यू बताऊंगा कि मतलब किस तरह से आवाज रिकॉर्ड हो रही है। अभी तो आवाज आपने देख ली होगी, अभी तो आवाज बहुत बेकार रिकॉर्ड हो रही है गाइस, मतलब मजा ही नहीं आ रहा ब्लॉगिंग करने में। तो मिलते हैं अपन भाई नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए आप देखिए इतना शानदार व्यूज वगैरह देखिए आप, इतना शानदार ये गाड़ी वगैरह भी आ रही है। ये यहाँ का ब्रिज है, बेतवा है, बेतवा नदी है, तो देख सकते हैं आप।